जनाब वकार हनीफ साहब अस्सलाम वालेकुम, आपके ममनून है कि आपने हमारी वेबसाइट पर गोया याद फरमाया और आपका सवाल मौसूल हुआ, जवाब हाजिर। आपने पूछा कि इत्तिकाफ के दौरान नमाज चाश के बाद मैंने ख्वाब में देखा कि एक शख्स मेरे भाई से रकम लूट रहा है और भाई के कंधे पर सुइयां मारता है। बराए करम इसकी ताबीर क्या है ये बताइए। इसकी ताबीर ये है कि आपके भाई पर कोई खुदा ना करे मुसीबत आने वाली है और इसका तरीका यह है कि कुछ हस्ब तौफीक आप सदका कर दें, क्योंकि हदीस शरीफ में है कि सदका मुसीबतों को टाल दे।